दोस्तों आ गए हम फिर से आपके लिए कुछ नया और यूनिक एक्सपेरिमेंट लेकर, जिसमें हमने आपके लिए एक तैयार किया है फव्वारा ट्री। आपने गाइस एक फव्वारा, दो फव्वारा साथ जलते हुए देखा होगा, लेकिन यार इतने सारे फव्वारे एक साथ जलते देखोगे तो कैसा नजारा लगने वाला है, ये तो आप वीडियो के अंदर ही देखेंगे। और दोस्तों इसमें हमने सबसे ऊपर लगाए हैं 3 ड्यूलक्स फुहारे, जिसमें 3 अलग अलग कलर हैं, एक लाल, एक नीला और एक हरा। और उससे नीचे उससे छोटी साइड और लास्ट में लगाए हैं एकदम छोटे टिंडुराम। उम्मीद है दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगेगी और हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होगा। तो गाइस हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, इसके लिए एक लाइक तो बनता है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो लाल बटन पे सब्सक्राइब लिखा है, उसे दबा दीजिए। तो गाइस ये वीडियो रोशनी के अंदर अच्छी नहीं आने वाली है, इसलिए हम करते हैं नाइट। तो चलिए नाइट करते हैं। तो गाइस हो चुकी है नाइट, तो अब किस बात की देरी, चलिए शुरू करते हैं। कैसा लगा इतने सारे फव्वारों को एक साथ देखकर? उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और नीचे कमेंट में बताएं कि नेक्स्ट वीडियो किस पर लेकर आए। और गाइस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और नीचे लाल बटन है उस पे सब्सक्राइब करें। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और पांडू गैंग पर 5 लाख सब्सक्राइबर भी होने वाले हैं, तो उस पे हम आ रहे हैं लाइव। तो जो भी क्वेश्चन पूछने हैं नीचे कमेंट में बताएं।